अभी हम लोग अंदर की दर्शन शुरू करेंगे कि कितना इनोवेटिव बनाया है ये वाला रिवर केव। आप देखोगे इसमें एक एक चीज़ आपको देखने मिलेगी। डायनासोर शुरू होगा, जंगल आएगा, हेवन आएगा, स्पेस आएगा, बहुत ही मज़ा आने वाला है। हमारी बोट आ चुकी है, हमारी फैमिली आगे बैठ चुकी है। हम आगे बढ़ेंगे गाइस। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर पहली बार आए तो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। लाइक कमेंट तो करना ही करना है। अब आ रहे हैं हम लोग अंदर में और देखिए कितना अच्छा लगेगा। बाहर की ग्रीनरी कितनी अच्छी है। इसको इंडिया का बेस्ट इनोवेटिव ऑफ द अट्रैक्शन मिला हुआ है राइड्स के हिसाब से। अब हमारी बोट अंदर जा रही है। ये देखिए ढांचा बना हुआ है स्केलेटन का। अंदर में फुल ऑन फुल सीसीटीवी कैमरा लगे हुए हैं। बहुत मज़ा आने वाला है। आप देखते रह जाओगे पूरी वीडियो, पूरी ज़रूर देखिएगा। बहुत मज़ा आने वाला है अंदर में।